आज मैं वीडियो में बताने वाला हूँ वेल्डिंग मशीन का आर्ट्स वाला पार्ट के बारे में। जो मार्केट में मैं गया था तो मेरे को एक नया सामान मिला, जो नया सामान मेरे को अच्छा लगा तो मैं उसी को आज वेल्डिंग मशीन में लगाने वाला हूँ। लीड में कॉपर लीड, उसमें मैं 1 लाख लिया और जो मेरा ये पॉइंट है वो ख़राब हो गया अर्थिंग वाला, तो इसको मैं काट के हटा दिया। दूसरा मैं लाख लगा के उसको क्लिंपिंग कर लिया, लाख को 2 इस में फाड़ा। उसके बाद मैं नोज प्लेयर से इसको दबा के ले लिया। ये मार्केट से मैं ख़रीदा था, सस्ते में मेरे को मिला। और आगे मैग्नेट है, थ्रू है उसका एक बोल्ट जो लॉक कर सकता है। आर्थिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको जितना पॉइंट चाहिए उठा सकते